जी हाँ दोस्तों, आजकल बारिश का मौसम चल रहा है। लोगों का मौसम बदल रहा है और गला बैठने की समस्या ज्यादा हो रही है, बुखार की समस्या ज्यादा हो रही है, खांसी की समस्या। क्योंकि मौसम बदलता है तो ये अक्सर होता ही रहता है। तो हम उसके लिए एक घरेलू नुस्खा बताने जा रहे हैं। क्या करना है, आपको 1 कप गुनगुना पानी करना है और उस गुनगुना पानी में क्या करना है, आधा चम्मच अदरक का पेस्ट डाल देना है, जो पीस के। और उसके बाद आधा आधा चम्मच जो नींबू का रस डाल देना है उसी में। और 1 चुटकी नमक डाल देना है। इन सबका घोल बना के, जैसे जैसे बोला जाता है, शरबत बना के, और एक दिन में 2 बार पी लेना है। अगर ऐसा आप कंटिन्यू 2 से 3 दिन करते हैं तो आपकी सारी समस्या ठीक हो जाएंगी, कोई दवा खाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। धन्यवाद।